आज मैं बना रही हूँ सोर थ्रोट, कोल्ड एंड कफ के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव काढ़ा। इसके लिए हम सबसे पहले 2 कप पानी एक पैन में डालेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा सा टुकड़ा मुलठी का, ग्रेट किया हुआ जिंजर, 2-3 क्लोव्स, 4 ब्लैक पेपर क्रश की हुई, 1 टीस्पून फेनल सीड्स, 5 to 6 बेसिल लीव्स यानी कि तुलसी, और 1 पिंच आपको टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी ऐड करनी है। इस मिक्सचर को आपको 5 से लेकर 7 मिनट तक लो फ्लेम पर बॉईल करना है ताकि जो फ्लेवर्स हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। और बाद में आपको थोड़ा सा गुड़ डालकर इसको बॉईल करना है और आपको गरम गरम ही स्ट्रेन करके पीना है।